नमस्कार। तो अब हम बनाने जा रहे हैं इम्यूनिटी ड्रिंक। उसके लिए हमें चाहिए होगी काली मिर्च, काली इलायची, तुलसी के पत्ते, अदरक, नींबू का रस, लौंग और इलायची, शहद मैंने पतंजलि का लिया है, आप किसी भी कंपनी का ले सकते हैं, सिनेमन स्टिक्स, हल्दी, आप खड़ी हल्दी भी डाल सकते हैं, बताशा, 2 ग्लास पानी। मैंने गैस पर पैन चढ़ा दिया है, उसमें मैंने 2 ग्लास पानी डाल दिया है। हमें बेसिकली इसे बॉईल करना है इन सारे इंग्रेडिएंट्स को डालकर। तो सबसे पहले मैंने इसमें 12 से 13 काली मिर्च डाल दी हैं। अब मैंने इसमें एक बताशा डाल दिया है। किसी भी काढ़े में बताशा तो डलता ही है। और इसमें जितनी भी मैंने सामग्री डाली है वो आपको घर पे आसानी से मिल जाएगी। अब मैंने इसमें एक सिनेमन स्टिक डाल दिया है। इसमें अब मैंने 4 लौंग डाल दी हैं, 2 इलायची, 1/4 स्पून हल्दी, 5 से 6 तुलसी के पत्ते जो कि मैंने धो लिए थे। इसको हमें बॉईल करना है। अगर अब मैंने इसमें अदरक डाल दी है, कुटी हुई अदरक, नींबू का रस, 1 चम्मच हनी डाल के मिला दिया है मैंने। अगर आप इस काढ़े को नियम से रोज़ाना पीते हैं तो आपकी इम्यूनिटी बढ़ेगी, साथ ही साथ ज़ुकाम सर्दी से भी छुटकारा देगी। अब हमें इसे 6 से 7 मिनट तक अच्छे से बॉईल करना है ताकि अब हम इसे गैस बंद कर देंगे। अब हम इसे छान लेंगे। इस कोरोना के टाइम पर ये आपके लिए अमृत समान है।